आपको बहुत ज्यादा गले में परेशानी हो रही है, आप का गला दुख रहा है, आपको किसी के साथ प्रोग्राम करना है, आधा घंटा पहले सिर्फ सेंधा नमक लेना है। आप चाहे कितने बड़े सिंगर की बात करो, गला खराब है, उसका प्रोग्राम कैंसिल होने वाला है सवेरे, मतलब सिंपल चीज, कोई दवाई की जरूरत नहीं है। एक हनी लेना है 1 चम्मच, और आधा चम्मच सेंधा नमक जो रॉक साल्ट होता है, उसको मिक्स करके धीरे धीरे ऐसे चाट चाट के खाना है। उसके ऊपर चाय पी सकते हो या गर्म पानी। अगर चाय पीनी है तो उसको दूध निकाल दो, चीनी निकाल दो, प्लेन चाय की पत्ती को बॉईल करके पी लो।